कर्म बोध पर लिखता हूँ। आज जितेंद्र भाई ने कहा कि कर्म बोध पर कुछ सुना दूं, तो एक कुछ पंक्तियां लिखी हैं, गौर फरमाइएगा कि कर्म चक्र ही धर्म चक्र है, जिस पर सृष्टि घूमत जाए। कर ले कोई कोशिश कितनी, इससे कोई बच ना पाए। प्रारब्ध का इस जन्म में, प्रारब्ध का इस जन्म में, इस जन्म का आगे चुकाए। कर्म चक्र का अर्थ निहित है, जैसा बोए वैसा पाए। मानव की तो बात ही क्या है, ये हरि को भी तो चुकाना पड़ा था। कर्म चक्र के कारण ही तो राम को श्याम बन आना पड़ा था। त्रेता में जन्मे नारायण, त्रेता में जन्मे नारायण, बनकर राम रावण संघारा। द्वापर में जब जन्मे प्रभु, तो निर्दयी राजा कंस को मारा। धन्यवाद। वन में एक दिन पेड़ के नीचे कर रहे थे विश्राम कन्हाई। एक व्याधि को यूं लगा ऐसे कि जैसे मृग कोई पड़ा दिखाई। पेड़ की आड़ ले शिकारी ने विष से युक्त एक बाण चलाया। कृष्ण चरण में बाण धसा और हरि ने भीषण पीड़ा को पाया। अब विधि के किए पर स्वयं को से अनभिज्ञ सा व्याध बेचारा। नैनों से आंसू बह निकले, रुक ना पाए अश्रु धारा। कैसा अनर्थ ये योगेश्वर, कैसा अनर्थ ये है योगेश्वर, विधि ने मेरे हाथ कराया। कैसा अभागा क्षण था जिसमें मैंने आप पे तीर चलाया। प्रभु ने उसको समझाया कि इसमें कोई ना दोष है तेरा। मैंने जिसको अभी है भोगा, वो बस है कर्मों का फेरा। बोला व्याधि की है करुणा निधि, मैं यह सब कुछ जान ना पाया। इसमें कैसा कर्मों का फेरा, कैसी लीला ये कैसी माया। बोले हरि के हर परिणाम का कर्म ही केवल एक आधारा। त्रेता में एक पेड़ की आड़ ले, मैंने भी एक योद्धा था मारा। त्रेता में एक पेड़ की आड़ ले, मैंने भी एक योद्धा था मारा। जिसको मैंने मारा था वो, जिसको मैंने मारा था वो, किष्किंधा का राजा बाली। कर्म गति है ऐसी अटल के, टाले से ना जाए टाली। अंतिम दो पंक्तियां सुनिएगा कि आज वो ऋण है चुकाया मैंने, अंतिम अब प्रणाम हमारा।
यूं कह हरि ने मूंद ली आंखें, देह को छोड़ गए कर तारा, देह को छोड़ गए कर तारा। अभी जितेंद्र भाई ने कहा कि कृष्ण कर्ण संवाद में सुना दूं, पर मेरा मन है, अभी हम यमुना जी के किनारे ही बैठे हुए हैं, तो एक यमुना जी की वेदना पर एक गीत लिखा मैंने कुछ दिनों पहले, अगर आपको पसंद आए तो साथ दीजिएगा। गीत है कि सुनो मैं यमुना तुम्हें सुनाऊं, सुनो मैं यमुना तुम्हें सुनाऊं अपने करुण कहानी, कैसे जल से जहर हुआ है मेरा निर्मल पानी, कैसे जल से जहर हुआ है मेरा निर्मल पानी। मैं यमराज की भगनी हूं, यमुना जी यमराज जी की बहन है, मैं यमराज की भगनी हूं मैं सूरज की बेटी, किंतु आज मैं अपनी मृत्यु शैया पर हूं लेटी। मेरी कथा के कारण ही तुम, मेरी कथा के कारण ही तुम भैया दूज मनाते, अपनी बहन से प्यार हो करते पर मुझको बिसराते। गाती मुझको है गीतों में, गाती मुझको है गीतों में अक्सर दादी नानी, सुनो मैं यमुना तुम्हें सुनाऊं अपनी करुण कहानी। किसी समय तक बड़े क्षेत्र में, किसी समय तक बड़े क्षेत्र में रहती थी मैं फैली, सिकुड़ गई हूं और अब हो गई हूं जहरीली मैली। अगली दो पंक्तियां अगर आपके हृदय तक पहुंचे तो साथ दीजिएगा। यमुना जी को बायोलॉजिकली डेड रिवर डिक्लेयर किया गया है कि इसमें कोई जीवन नहीं पनप सकता। तो दो पंक्तियां मैंने यमुना मैया की व्यथा लिखी है। सिकुड़ गई हूं और अब हो गई हूं जहरीली मैली, मेरे जलचर बच्चों को भी, मेरे जलचर बच्चों को भी अब मृत्यु है आ गई, अब मैं बन गई वो माँ जो अपने ही बच्चे खा गई, अब मैं बन गई वो माँ जो अपने ही बच्चे खा गई। अब मुझ में आकर मिलते हैं, अब मुझ में आकर मिलते दिल्ली के गंदे नाले, अट्टहास करते हैं मुझको मैली करने वाले। मेरे खादर में अब आकर, मेरे खादर में अब आकर बस गए हैं घुसपैठी, कब होगा मेरा जल पावन मैं इस आस में बैठी, कब होगा मेरा जल पावन मैं इस आस में बैठी। अब बन गई है याचक वो, अब बन गई है याचक जो होती थी स्वाभिमानी, सुनो मैं यमुना तुम्हें सुनाऊं मेरी करुण कहानी। अंतिम कुछ पंक्तियां पढ़ रहा हूं और एक इसमें एक व्यंग भी है, अगर आपको पसंद आए तो साथ दीजिएगा। कि मुझ में आकर पाप है धोते, मुझ में आकर पाप है धोते कहते माधोवर जी, मुझे बनाकर मुद्दा देखो सीएम बन गए सर जी, मुझे बनाकर मुद्दा देखो सीएम बन गए सर जी। मेरे नाम पे सरकारों ने, मेरे नाम पे सरकारों ने लाख करोड़ बहाए, सरकारी नेता बाबुओं ने पैसे खूब बनाए। मुझे घोषणा पत्रों में भी, मुझे घोषणा पत्रों में भी, अच्छा कल केजरीवाल जी का इंटरव्यू था शाम को, उन्होंने कहा कि जो काम मैं नहीं कर पाया उसमें प्रमुख काम यह है कि यमुना जी की सफाई नहीं हो पाई है। 10 साल से वोट यमुना जी के नाम पे ले रहे हो, लेकिन यमुना जी खुद वोट डालने नहीं जाती ना, इसलिए उनका काम नहीं हुआ। तो अंतिम 4 पंक्तियां पढ़ता हूं
कि मुझे घोषणा पत्रों में भी प्रमुख स्थान है देते, पर चुनाव के बाद कभी भी मेरी सुध ना लेते। और मुझको लेकर आपस में करते खींचातानी, सुनो मैं यमुना तुम्हें सुनाऊं मेरी करुण कहानी, सुनो मैं यमुना तुम्हें सुनाऊं मेरी करुण कहानी।